रखीं। मेरा नाम लियाकत अली ख़ान है जी। मैं चकवाल तहसील तलागंग से आया हूँ। मेरा मोरों का मर्ज़ था, मोरों में शदीद दर्द था तकरीबन 15-20 दिन से। तो मेडिसिन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की लेकिन आराम नहीं आया। तो मैंने सुना है डॉक्टर साहब का, तो इधर मैं आया हूँ फैमिली हॉस्पिटल में। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 6 सेशन करवाए हैं। तो अब 95% मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहुत अच्छा, आप भी आएँ और जो जिसको भी मोरों का मसला है वो इधर फैमिली हॉस्पिटल में आए तो इंशाअल्लाह आपको शिफा मिलेगी।